सिर्फ 25,000 में एक ऐसा पीसी बन सकता है जिसमें GTA 5, Valorant और एडिटिंग सब हैंडल हो जाती है। चलो देखते हैं इसमें पार्ट कौन कौन सा लेना है। मदरबोर्ड एसरो का B450M Pro 4 जो कि 5 से 6,000 तक मिल जाएगा। रैम इसके अंदर लगी 8 GB की 2 स्टिक। स्टोरेज के लिए इसके अंदर लगी है 512 GB की NVMe SSD। CPU इसके अंदर लगा है AMD Ryzen 5 5600G जो इंटीग्रेटेड वेगा ग्राफिक्स के साथ आता है। अब देखो, अगर तुम्हारा बजट 25,000 है और तुम सोच रहे हो इसके अंदर RTX आ जाएगा, इससे अच्छा होगा कि तुम आलू खा लो। 400 वोल्ट की पावर सप्लाई इस बिल्ड के लिए अच्छी होगी। कैबिनेट तुम अपनी मर्जी से ले सकते हो। यहाँ पर तुम्हें एक चीज और ध्यान रखनी होगी, तुम इसके अंदर GTA 5, Valorant और एडिटिंग भी कर सकते हो, बट साइबरपंक को इस पे मत चला देना वरना PC बोलेगा। वैसे तुम्हारा क्या कहना है, कमेंट बताओ।